हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक चाइनीज़ रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे हम बोलते हैं चिली पोटैटो। और जो कि जो लोग हैं आजकल बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। बट ये हो जाता है कि घर में हम इसको कैसे बनाएं, सेम बाज़ार वाला टेस्ट कैसे लाएं। तो इसलिए आज मैंने रेसिपी सेलेक्ट की है कि मैं बताऊंगी आपको कि कैसे सेम बाज़ार वाला टेस्ट हम घर के चिली पोटैटो में ला सकते हैं। उसके लिए हमें सबसे पहले मैंने 1 किलो आलू लिए हैं, जो कि मैंने इसको छील दिया है, छील के धो दिया है। और ऐसे ही मैंने ये वाइट वाले तिल लिए हैं, और ये है अरारोट जो हमें चिली पोटैटो में ज़रूरत है जिसका। और ये है हमें बाज़ार से, इसे फूड कलर बोलते हैं, जो खाने वाला रंग होता है, वो मिल जाएगा आपको बाज़ार से। ये थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर है। ये अजीनोमोटो है जो ज़्यादातर चाइनीज़ जितनी भी रेसिपीज़ होती हैं उसमें यूज़ होता है। ये नमक है, ये रेड चिली पाउडर है। और इसमें जो मैंने लिया है ये टमाटर हो गया, लाल साबुत मिर्च हो गई, लहसुन हो गया, और इसमें एक अदरक का पीस लिया है जो कि मुझे चटनी की जैसे पीसना होगा ग्रेवी के लिए। और ये मैंने आधा शिमला मिर्च का पीस काट के उसके छोटे छोटे टुकड़े ले लिए हैं। और ये 2 से 3 प्याज है जिसको मैंने, देखिए आप कि मैंने कैसे काटा है। इनको काटा नहीं है बिल्कुल, मतलब एक प्याज के 4 हिस्से करके इनको ऐसे निकालना है छल्ले टाइप में। और ये लिया है मैंने सॉस, टमाटो सॉस लिया है। और लास्ट जो इंग्रेडिएंट है हमारा ये है विनेगर, वाइट वाला। तो आइए सबसे पहले हम जो हमें चिली पोटैटो के डाइम्पा बनाने के लिए ज़रूरत पड़ेगा। पहले ही हमने आलू अच्छे से धो रखे हैं, तो मैं इनको चॉप करूँगी। मेरे पास एक कटर है जिससे मैं इनको चॉप करूँगी। और उसके बाद में ये इसका जो है मिक्स करके चटनी बना लूँगी। तो सबसे पहले हम आलू चॉप करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आलू हमें चॉप करने हैं, ये मेरा है आलू चॉपर। ये बाज़ार से आपको अच्छे से अवेलेबल हो सकता है। इसको ये होता है कि हम हाथ से जो आलू काटते हैं उसका शेप थोड़ा अलग अलग आता है। इस पर जो हम आलू रखते हैं और इसको ऐसे रखना होता है आलू को। उसके बाद हम इसको ऐसे करके बंद करके हमें प्रेस करना होगा। जैसे आप देख रहे हैं आलू बिल्कुल ऐसे हो गया है। अब उसके बाद मैं ये प्रेस करूँगी तो ये जो आलू हैं ये बिल्कुल इस शेप में आएंगे जैसे हमारे चिली पोटैटो का शेप होता ही है। देखिए मैंने 2 से 3 चॉप करके रखे हैं दिखाने के लिए आप लोगों को। जैसे फ्रेंड्स हमने आलू चॉप कर लिए, देखिए मैंने सारा आलू चॉप कर लिया और इनको एक बार और अच्छे से धो लिया है। तो अब इसके बाद हम चटनी बना लेंगे पहले। और उससे पहले मैं इस पर थोड़ा सा कलर डाल दूँगी आलू पे। फ्रेंड्स, जैसे हमने आलू धो लिए थे अच्छे से, तो मैंने इसे एक बड़े बर्तन में निकाल लिया है, क्योंकि अभी इसमें हमें जो प्रोसीजर है हमें उसमें बड़े बर्तन की ज़रूरत पड़ेगी। जो हमने खाने वाला कलर लिया था, देखिए ये जो हमने कलर लिया था, ये चुटकी भर हमें आलू के ऊपर छिड़कना है ऐसे। हमने अच्छे से छिड़क दिया है। अब उसके बाद इसको मैं हाथ से अच्छे से हिला लूँगी ताकि पूरा कलर मैश एक मिक्स हो जाए आलू में। देख रहे हैं हम जैसे कि आलू पूरे रेड रेड हो रहे हैं। और इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, आलू में जो गीला है वो गीला इतना ही, मतलब पानी होना चाहिए, नीचे उसमें बिल्कुल एक्स्ट्रा पानी ना हो, तो इसमें हमें थोड़ा दिक्कत आएगी। इसलिए आलू में पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए, बस जितने में ही गीला है वही पानी गीलापन होना चाहिए, जिससे हमारा कलर अच्छे से मिक्स हो जाए इसमें। अब देख रहे हैं कलर बहुत अच्छे से मिक्स हो गया। सारे ऑरेंज रेड कलर के हो गए हैं मेरे आलू।
उसके बाद जो हमने अरारोट लिया था, ये रहा पाउडर, इसको हम थोड़ा सा इस पर डालते रहेंगे। इसको मैं एक चम्मच से डालूंगी। ऐसे करके डाल देंगे हम। देखिए मैंने इसे डाला है। इसको जब तक ये बिल्कुल ड्राई ना हो जाए, इसे हमें तब तक मिक्स करना है। एक लेयर सा बन जाएगा। जैसे एक सूखा सूखापन सा लगता है, ऐसा ही ये थोड़ा होना स्टार्ट हो जाता है। ये मैंने 2 से 3 चम्मच डाल दिया इसमें। अभी भी थोड़ा मुझे गीला लग रहा है। जब तक ये थोड़ा बिल्कुल ड्राई ना हो जाए, तब तक हमें इसको इसके साथ मिक्स करते रहना है। फ्रेंड्स, जैसे देख रहे हैं आप कि आलू ड्राई हो चुके हैं। तो जब तक मैं जो मुझे ग्रेवी बनाना है, चटनी ये बना लेती हूँ। तो पहले हम चटनी बना लेते हैं। ज़्यादा हमें बारीक नहीं काटना है, थोड़ा मोटा मोटा काट लेंगे। ये मिक्सी में पीस रही हूँ। इसे अब मैं पीस लूँगी। फ्रेंड्स, मैंने मिक्सी के पीसने के लिए मिक्सी ऑन कर दी है। जैसा हमने ये चटनी पीस ली है, चटनी की जो थिकनेस है वो इतना ही होना चाहिए, ज़्यादा पतला नहीं। इसको हम किसी बर्तन में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, जैसे कि हमारे ये आलू हमने जो कलर और अरारोट से किया था, ये बिल्कुल ड्राई हो चुका है और हमारी चटनी भी बन चुकी है। तो अब हम इसको फ्राई करने के लिए गैस ऑन कर लेते हैं। और जो हमें फ्राई करना है, हमें ये ऑयल में करना है, आप रिफाइंड में कीजिए। तो फ्रेंड्स, हम इसको तलने के लिए मैं ऑयल ले रही हूँ। जैसे ये गर्म हो जाएगा, उसके बाद हमें इसमें फ्राई करने हैं आलूओं को।
तो फ्रेंड्स हम देखते हैं हमारा ऑयल अभी गर्म हुआ है या नहीं। मैं इसमें एक छोटा सा पीस आलू का डालूँगी, एकदम छोटा सा, जिससे मुझे पता चल जाए इसका मतलब ऑयल हो गया है। मैं धीरे धीरे इसमें डाल दूँगी आलू, ये अच्छे से फ्राई हो जाए। और इनको जो हमने फ्राई करना है वो एकदम क्रिस्पी करना है, कुरकुरे। जैसे हमारे आलू फ्राई हो रहे हैं, क्योंकि हमें इनको अच्छे से फ्राई करना है जब तक ये एकदम क्रिस्पी ना हो जाए। जैसे आप देख रहे हैं कुछ फ्राई हो चुके हैं। ऐसे ही जितने भी आलू हैं हमारे, इन सबको हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। तो क्रिस्पी तो हो चुके हैं ये। अब मैं 2 मिनट के लिए इनको और होने देती हूँ। जैसे आलू ये फ्राई अच्छे से हो गए हैं, ऐसे ही मैं सारे जितने भी आलू हैं उन्हें अच्छे से फ्राई कर लूँगी। एक्स्ट्रा ऑयल ही हम इसी में अच्छे से निचोड़ देंगे। देख लीजिए ये क्रिस्पी हुए हैं। क्रिस्पी का मतलब मैंने रखा तो इसमें थोड़ा आवाज़ आया, और आप जैसे देख रहे हैं कि जब हमें कोई भी चीज़ क्रिस्पी होती है तो थोड़ा पता चल जाता है। ये देखिए, और एक एक आलू मेरा बिल्कुल अलग अलग है। ये देखिए कि सारे जितने भी आलू थे मैंने फ्राई कर लिया अच्छे से, बिल्कुल ये क्रिस्पी हुए हुए हैं। जैसे कि मैं दिखा देती हूँ कि ये एकदम पका हुआ है। ये देखिए आवाज़ आ रही है, इसका मतलब ये बहुत ही क्रिस्पी है। अब इसको सीधा हम ग्रेवी में फ्राई करेंगे, तो उसके लिए गैस ऑन कर लेती हूँ और थोड़ा सा उसमें 2 से 3 चम्मच तेल डाल दिया है। जिसमें मैंने फ्राई किया था मैं उसी तेल में से बना रही हूँ। जैसे ही तेल गरम होता है तो उसमें सबसे पहले हम प्याज डालेंगे। तेल हमारा गरम हो चुका है, देखिए। तो इसमें मैं थोड़ा सा प्याज जो हमने ऐसे काटा था इसको डाल दूंगी और अच्छे से फ्राई कर लूँगी। उसके बाद जो शिमला मिर्च के कुछ पीसेस डाल देती हूँ, ये भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
जैसा आप देख रहे हैं अच्छे से फ्राई हो गए हैं। उसके बाद हम थोड़ा सा स्वादानुसार नमक डालेंगे। थोड़ा सा अजीनोमोटो, और बिल्कुल हल्का सा मैं लाल चिली पाउडर डालूंगी, रेड चिली पाउडर। और ये थोड़ा बिल्कुल एक चुटकी भर काली मिर्च, और आधी चम्मच वाइट वाले तिल, जैसे इसमें मैंने सारे मसाले डाल दिए थे, इसे फ्राई कर लिया। अब ये जो ग्रेवी है मैं इसमें डाल देती हूँ। 3 चम्मच मैं ले लेती हूँ ताकि अच्छे से हमारी ग्रेवी बन जाए। इसी टाइम पर मैं थोड़ा सा विनेगर डालूंगी। ये मैंने मुश्किल से आधा ढक्कन विनेगर डाला है। और ये हमारा है टमाटो सॉस। ये 2 बड़े चम्मच डाल दिया मैंने। और अब अच्छे से इस ग्रेवी को मैं पका लूँगी। जैसे आप देख रहे हैं कि अच्छे से फ्राई हो गया। अब इसमें जितने भी आलू मेरे थे वो मैं डाल दूँगी। और एक बार अच्छे से इन्हें मसाले में भून लूँगी, जितना भी मसाला है जो है इसके साथ चिपक जाए। अब इसको हम देख रहे हैं, आप अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जो हमने ग्रेवी तैयार की थी उसमें ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए, तभी चिली पोटैटो का असली मज़ा आता है। अब इसको हम थोड़ी देर ऐसे फ्राई होने देंगे। हमारे चिली पोटैटो बिल्कुल रेडी हो गए हैं। मैंने गैस ऑफ कर दिया है। अब इसको हम सर्व कर लेंगे। फ्रेंड्स, जैसे आज मैंने आपको ये चाइनीज़ रेसिपी बताई है चिली पोटैटो, वो बहुत ही लोग पसंद करते हैं, ज़्यादा चाइनीज़ फूड खाना पसंद करते हैं। तो ऐसे ही मैं और अच्छी से अच्छी रेसिपीज़ जो ज़्यादातर आप लोगों को पसंद हो वो लाने की कोशिश करूँगी। उसके लिए सबसे पहले आप मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और कमेंट करना ना भूलें।